हेलो मिस छोटी। छोटी जी, मैंने आज आपके लिए प्यार से एक शायरी बनाकर लाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ छोटी जी ये शायरी आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। कि जादू है आपकी हर एक बात में, बहुत याद आती हो आप दिन और रात में। कि जादू है आपकी हर एक बात में, बहुत याद आते हो आप दिन और रात में। कल जब देखा था सपना मैं रात में, कि कल जब देखा था मैं सपना रात में, तो आपका ही हाथ था मेरे हाथ में। कि आपका ही हाथ था मेरे हाथ में। मिस यू छोटी।